एक ऐसी रोबोटिक किचन मशीन हो जो आपकी गैर मौजूदगी में खाना पक्का दे और उसका कंट्रोल पैनल आपके मोबाइल में अहमद एक मसरूफ नौजवान इंजीनियर था दिन भर दफ्तर की मसरूफियात और रात को दोस्तों के साथ प्रोजेक्ट्स पर काम करते करते वो अक्सर अपने खाने पीने को नजरअंदाज कर देता था कई बार ऐसा होता कि भूख से निढाल हो जाता लेकिन खाना पकाने की हिम्मत न होती एक दिन अहमद ने सोचा काश कोई ऐसी मशीन होती जो मेरी गैर मौजूदगी में खुद ही खाना तैयार कर लेती यही ख्याल उसे एक अनोखे तजुर्बे की तरफ ले गया उसने एक रोबोटिक किचन केबन तैयार किया ये एक ऐसा किचन बॉक्स था जिसके अंदर जदीद सेंसर्स ऑटोमेटिक बर्तन और खाने बनाने वाली रोबोटिक बाजू नस्ब थे उसका खास कमाल ये था कि अहमद को खुद किचन में मौजूद होने की ज़रूरत नहीं थी वो अपने मोबाइल ऐप पर सिर्फ ये मुंतखब करता आज कौन सा खाना बनाना है किस वक्त तैयार होना है मुसल्ह कितना तेज़ और हल्का होना चाहिए फिर वो चाहे दफ्तर में हो आ दोस्तों के साथ बाहर रोबोटिक केबन अपने वक्त पर खाना तैयार कर लेता एक दिन अहमद ने आज़माइश के तौर पर मोबाइल ऐप पर बिरयानी का बटन दबाया दफ्तर में बैठे बैठे वो ऐप में देख रहा था कि मशीन किस तरह चावल धो रही है मसाले डाल रही है और गोश्त को भून रही है किचन से उठती खुशबू का तस्वर उसके दिल को बेचीन कर रहा था जब वो रात को घर लूटा तो जैसे ही दरवाज़ा खोला किचन से गर्म गर्म बिरयानी की खुशबू फैल गई खाने की प्लेट पहले ही रोबोट ने डाइनिंग टेबल पर रख दी थी अहमद ने मुस्कुराते हुए काफ अब जिंदगी वाकई आसान हो गई है ये रोबोटिक किचन मेरा सबसे बेहतरीन साथी है ये कहानी मुस्तबिल की एक झलक पेश करती है जहाँ टेक्नोलॉजी और सहूलत इंसान की जिंदगी को और भी आसान बना देगी